viral tripod under 200 rupees only from Meesho। एंड इसके साथ आपको मिलेगा एक चार्जिंग केबल एंड आपको मिलेंगे LED लाइट जिसके 2 मोड्स होंगे एंड दिस इज वेरी इजी टू हैंडल। You can also use as a selfie stick and this is very amazing product। एंड इसके साथ आपको मिलेगा एक ब्लूटूथ रिमोट जिससे आप अपनी फ़ोटोज़ खुद क्लिक कर सकते हो वेरी इजली। एंड डेफिनेटली आपको ये प्रोडक्ट बाय करना चाहिए। एंड दिस इज़ द चार्जिंग पॉइंट एंड आई गिव इट 10 out of 10।